नमस्ते जी, वेलकम बैक टू अवर चैनल। सर्दियों में ना सबसे बड़ी सौगात क्या होती है सर्दियों की? जुखाम और खांसी। घर घर में जुखाम और खांसी तो होनी ही है सर्दियों में। तो आज उसी के लिए एक रेमेडी और एक हेल्दी सूप की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। इस सूप को बनाने के लिए मेनली हमें चाहिए अदरक और लहसुन और अदरक के बेनिफिट्स तो हम लोग जानते ही हैं कितने बेनिफिशियल होता है ये हमारी हेल्थ के लिए। और साथ में 3 चीज़ें और लगेंगी इसके अंदर, वो भी बहुत हेल्दी रहेंगी हमारे लिए। और ये जब सूप हम पियेंगे तो हमारे गले में इतने अच्छी तरावट आएगी, इतनी अच्छी गर्माश मिलेगी कि जो खांसी जुखाम है ना बिल्कुल छू मंतर हो जाएगा। लहसुन को मैं छील लेती हूँ। 2 गांठ लहसुन लिया है और 2 इंच के करीब है मैं ये अदरक ले रही हूँ। इसको छील लेते हैं, बारीक काट लेते हैं और लहसुन को छील के रख लेते हैं। ये लहसुन मैंने छील लिया है और ये अदरक को छील के बारीक थोड़ा पतला पतला काट लिया है, क्योंकि इसको अब हमें पीसना है। और इसके जो छिलके हैं इसको साइड में रख लिया है। चाय में यूज़ करेंगे, वेस्ट नहीं करेंगे। और इस सूप की एक खूबी है, इसमें जो भी चीज़ हम यूज़ करेंगे ना उससे कुछ भी वेस्ट नहीं होगा, सब चीज़ अच्छे से यूज़ हो जाएंगी। तो हम लहसुन लेते हैं और अदरक लेते हैं, इसे बिना पानी डाले अच्छे से पेस्ट बना लेते हैं इसका। ये देखिए, ये लहसुन अदरक को मैंने बिना पानी डाले अच्छे से पेस्ट बना लिया है, पीस लिया है। अगर इसमें पानी डालेंगे ना तो बाद में जब अपन तैयारी करेंगे सूप की उसमें दिक्कत होगी, क्योंकि अब हम इसको भूनने जा रहे हैं। और भूनेंगे तो फिर अगर पानी होगा तो इसमें पानी को सुखाने में हमें टाइम ज़्यादा लग जाएगा। इस सूप को बनाने के लिए छोटी गैस पे आप कोई भी पैन रख लीजिए, कोई वॉक रख लीजिए और उसमें डाल देंगे हम 1 टेबलस्पून बड़ा चम्मच घी का। और आँच हम जो है बिल्कुल लो कर देंगे गैस की। अब उसमें जो हमने ये पेस्ट पीस के रखा है लहसुन और अदरक का, वो डालेंगे और इसको हमें बिल्कुल अच्छे से भूनना है। सेम आंच पे बढ़िया से ये लहसुन अदरक को हम भूनेंगे। पहले जैसे ही हम घी के अंदर ये पेस्ट डालेंगे तो ये नीचे लगेगा, कोई बात नहीं, इसको खुरच के अच्छे से बढ़िया से हमें इसको भूनना है। और जैसे जैसे ये पकने लगेगा तो ये चिपकेगा नहीं, फिर ये बर्तन को छोड़ने लगेगा। तेज आंच पे नहीं भूनेंगे, नहीं तो ऊपर से तो लगेगा कि भैया भुन गया और अंदर से कचास रह जाएगी। हमें इसका जो कचास है ना वो दूर करनी है भून के। ये तो जो हम सूप पियेंगे तो एकदम कभी लहसुन की कभी कभी महक ऐसी होती है लोग डाइजेस्ट नहीं कर पाते, कई लोग पी नहीं पाते। उससे बचने के लिए इसको बढ़िया से हम भून लेंगे। ये इसको चलाते हुए मेरे को 5 से 10 मिनट हो गए। देखिए थोड़ा थोड़ा कलर चेंज होने लग गया है ना इसका। अब इसमें हम डाल देंगे 1/4 चम्मच हल्दी और 1/4 चम्मच ही हम इसमें अभी नमक डाल देंगे। नमक हम बाद में एडजस्ट कर लेंगे सूप का। इसको ना गोल्डन सूप भी कहा जाता है और ये एक देसी नुस्खा है हमारे सर्दी जुखाम को दूर करने का। देखिए ये अच्छे से भुन गया है। हमें इसको भूनने में 15 मिनट्स पूरे लग गए हैं। बहुत बढ़िया से ये भुन चुका है। देखिए जो देसी चीज़ें होती हैं ना वो बहुत जल्दी असर करती हैं, वो ज़्यादा अच्छी रहती हैं हमारी हेल्थ के लिए और हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए। और ये टाइम ऐसा है कोरोना का, कभी कोई सा वेरिएंट आ जाता है, कभी कोई सा वेरिएंट आ जाता है। तो हमारे जो बड़ों बुजुर्गों ने जो बना के रखी ना चीज़ें
वो हमें यूज़ करती रहनी चाहिए, क्योंकि अब हम लोग ना अभी अपनी जड़ों से कटते जा रहे हैं। और अब जो है ये टाइम ऐसा है कि हमें अपनी जड़ों से ही जुड़ना पड़ेगा, तभी हम बिल्कुल हेल्दी और फिट रह सकें। ये देखिए, ये बढ़िया सा भुन चुका है। ये सारा एक साथ इकट्ठा होने लग जाए ना जहाँ अब आपका ये बैटर, तब समझ लीजिए ये बहुत अच्छे से भुनाई इसकी हो चुकी है। इसको आप ना बना के भी रख सकते हैं सूप को। और ज़्यादा जुखाम है, गला बिल्कुल चौक हो रहा है, खांसी बहुत ज़्यादा है, तो आप इसको 3 बार लीजिए, बहुत रिलीफ मिलेगा आपको। बढ़िया से इसकी भुनाई हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी मैं डाल रही हूँ इसमें पूरा 2 लीटर। 2 लीटर पानी डाल के अब हमें क्या करना है, इसको हाई टू मीडियम फ्लेम पे रखना है। पहले तो हाई कर लीजिए, थोड़ा पानी उबलने लगे, खौलने लगे, तब तक इसको हाई फ्लेम पे रखिए और उसके बाद इसको मीडियम कर दीजिए। अब इस पानी को हमें 2/3 तक लेके जाना है। जब तक ये 2/3 हो जाए तब तक स्टेज पर आप अपना नमक वगैरह टेस्ट कर लीजिए, नमक चेक कर लीजिए। अगर नमक कम है तो नमक डाल दीजिए। अभी तो हमने जरा से ही नमक डाला था ना, नमक बहुत कम रहेगा इसमें, तो ये 1 चम्मच नमक मैं और डाल देती हूँ। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और 1 चम्मच डाल देते हैं काली मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च, पिसी भी नहीं, कुटी हुई। और अब इस सूप को खौलने दीजिए, 2/3 होने दीजिए। जब तक 2/3 होता है, थोड़ा टाइम लगेगा, धीरे धीरे पकेगा। ये सारे अपनी जो खूबियां हैं इसकी सब पानी में आ जाएंगी। तब तक हम इसे पकाते हैं, फिर आपसे वापस मिलती हूँ। ये देखिए कितना प्यारा गोल्डन सूप हमारा बन रहा है, बिल्कुल गोल्डन और बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। इसके लिए ना हमें खड़ा होकर इसको पकाने की जरूरत नहीं है, बस इसको रख दीजिए, अपने आप खौलता रहेगा, गुड़ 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 करता रहेगा और बनके तैयार हो जाएगा। बस इसको 2/3 तक हमें रिड्यूस करना है और फिर हम इसको यूज कर सकते हैं। तो खौलने देते थोड़ी देर और इसको। ये हमारा गोल्डन सूप बनके बिल्कुल रेडी है, रेडी टू सर्व है। अगर आप ना इसके रेशे अगर आपके मुंह में आए, दिक्कत नहीं है, तो इसको आप इसी तरह से कंज्यूम कर लीजिए। और इसको हम छान के भी कंज्यूम कर सकते हैं। पर जब छाने, ये गाढ़ा गाढ़ा जितना भी इसमें ये रहेगा ना, इसको हम दबा के अच्छे से प्रेस करके इसमें डाल देंगे जूस को। इसका सारा जूस निकाल लेना है। ये जो हमारा पल्प बचेगा ना, ये भी वेस्ट नहीं होगा। या हम किसी सब्जी बनाते समय यूज कर सकते हैं, या पराठा वगैरह बना रहे हो उसमें यूज कर सकते हैं। तो इस सूप के अंदर कुछ भी चीज़ वेस्ट नहीं होगी और हेल्दी और बहुत ही बढ़िया सूप। आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।